Assalamu alaikum viewers, Shahzad Warraich welcomes you on the platform of California Real Estate and Builders. बैरिया टाउन कराची 1 हो या बैरिया टाउन कराची 2 हो, कैलिफोर्निया स्टेट बिल्डर्स हर जगह पे मौजूद है आपको अपडेट और इन्फॉर्म करने के लिए कि व्हाट इज गोइंग ऑन। और यहाँ पे बैरिया टाउन कराची 2 में आज हम मौजूद हैं न्यू ईयर नाइट पे और इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है एक प्रॉपर अंदाज से। आप मेरे पीछे इसके विटनेस देख सकते हैं कि किस तरह से प्रॉपर लाइटिंग की गई है। एक ऐसी स्पेस जो कि बैरिया टाउन कराची 1 से तकरीबन 35 किलोमीटर दूर है, वहाँ पे एक नया शहर आबाद किया गया है जिस तरह से इसको दिखाया गया है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसकी प्रॉपर लाइटिंग और ईच एंड एवरीथिंग डिजाइन किया गया है। एज यू ऑल नो दैट बैरिया टाउन कराची 2 इज गोइंग टू बी लॉन्च्ड ऑन 5th of January 2023। सो आपके लिए बहुत ज़बरदस्त अपॉर्चुनिटी है कि आप 4 years इंस्टॉलमेंट प्लान के ऊपर इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करें, जहाँ पे बैरिया टाउन कराची का क्लेम है कि हम आफ्टर 2 years आपको पोजेशन दे देंगे। 50% पेमेंट आप करेंगे तो उसके ऊपर आपको पोजेशन मिल जाएगी और बाकी 2 साल आप फर्दर आप इसकी इंस्टॉलमेंट पे करते रहेंगे। इसके अलावा यहाँ पे 125 गज, 250 गज और 500 से 1000 गज के प्लॉट्स भी मौजूद होंगे जो कि 4 साल के आसानी साथ पे होंगे। इसके अलावा आपको मिलेंगे 125 गज और 250 गज के कमर्शियल प्लॉट्स। इसके अलावा मिलेंगे आपको यहाँ पे विलाज 125 गज के, वो भी 4 साल की आसानी के साथ पर होंगे। सो इस तरह की बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ हैं यहाँ पे इस स्पेस के ऊपर। और ये पीछे लाइटिंग पूरा माहौल आप देख रहे हैं, बैरिया टाउन कराची का पूरा गेट लेफ्ट टू राइट, ये मैं इनर साइड में मौजूद हूँ। इसी तरह से जो आउटर साइड है, हर जगह पे प्रॉपर प्लानिंग के साथ ये सारी डिस्ट्रीब्यूशन इन्होंने की है कि किस तरह से बैरिया टाउन कराची को, बैरिया टाउन कराची 2 को मजीद बेहतर से बेहतर बनाया जाए। सो अभी हम अंदर की तरफ भी जाके आपको दिखाते हैं कि वहाँ पे क्या माहौल है। और बैरिया टाउन कराची 2 में न्यू ईयर नाइट को सेलिब्रेट किया जा रहा है और फायरवर्क्स होगा, वो भी आपको इंशाल्लाह दिखाएंगे। सो मेरे साथ रहें ताकि इस तरह की फर्दर अपडेट्स आपको टाइम बाय टाइम मिलती रहेंगी इसी चैनल के ऊपर।
जी व्यूवर्स, तो मेरी तरफ से आप सबको 2023 मुबारक हो। अल्लाह करे ये साल हर तरह की खुशियों से सबके लिए बेहतर से बेहतर हो और हम सब कामयाब हों और दीन और दुनिया दोनों की कामयाबी अल्लाह में नसीब फरमाए। तो आज का ये फायरवर्क्स यहाँ पे ख़त्म होता है। मिलते हैं आपसे किसी अगली वीडियो में कुछ नई इन्फॉर्मेशन और BTK 2 की नई मालूमात के साथ। मेरे चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें, ताकि इस तरह की फर्दर अपडेट्स न्यूज़ आपको इसी चैनल के थ्रू मिलती रहें। तो शहजाद वराइच को दे इजाज़त, मिलते हैं अगली वीडियो में। सी यू देन, अल्लाह हाफिज़।